ये देखिए यहाँ पे जी शटरिंग वालों ने शटरिंग खींच के साथ बांधी थी प्लाई के साथ। अब इसको खोल रहे हैं, खोल के दोबारा बांधेंगे। इसके अंदर दोबारा मेहनत हो रही इनकी। ये काम इन्होंने पहले कर लिया होता तो इनका टाइम बच जाता, पर ये क्या मजबूर है बेचारे आदत से। ये कह रहे हैं हमने हर काम 2 बार ज़रूर करना होता है।